चोर को खांसी और संत को दासी दोनों मुसीबत में डाल सकते हैं। प्यार देने से बेटा बिगड़े, भेद देने से नारी, लोभ देने से नौकर बिगड़े, धोखा देने से यारी। गुण मिले तो गुरु बनाओ, चित मिले तो चेला, मन मिले तो मित्र बनाओ, वरना रहो अकेला। बातों से सहमत हैं तो लाइक कमेंट जरूर करना। धन्यवाद।